नमस्ते व्यूअर्स, आप देख रहे हैं पंकज मोटरसाइकिल। आज हमारे पास है बजाज पल्सर 220F। ये है BS6 मॉडल। तो इस गाड़ी का जो है इंजन से खराब साउंड निकल रहा है। तो चलिए आप लोगों को एक बार स्टार्ट करके सुनाते हैं साउंड को। तो गाइस, आप लोगों ने सुना जो इंजन का साउंड ख़राब है। जब ये गाड़ी चलते चलते हीट हो जा रहा है, उसके बाद साउंड और भी ख़राब हो जा रहा है। तो इसका टाइमिंग चेन ख़राब है। तो आज टाइमिंग चेन के ऊपर काम करेंगे, कैसे खोलते हैं, कैसे फिटिंग करते हैं, सब कुछ आप लोगों को दिखाएंगे। साथ में बने रहिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर कीजिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइज, हमने बोला इस इंजन का टाइमिंग चेन ख़राब है। तो कैसे पता चलेगा, कन्फर्म कैसे होंगे जिसका टाइमिंग चेन ख़राब है? इसके लिए हमको ये टेंशनर खोल कर देखना पड़ेगा कि इसका प्रेशर कैसा है, कितना है। तो चलिए पहले टेंशनर खोलते हैं। तो गाइज, ये हमारा जो टेंशनर है वो खुल गया। तो देखिए, अभी इसका प्रेशर देखना है। देखिए, प्रेशर एकदम से नहीं है, इतना दूर तक प्रेशर होना चाहिए, इतना गैप तक प्रेशर होना चाहिए। लेकिन देखिए, ये एकदम से बैठ जा रहा है। टाइमिंग चेन का ही आवाज़ है। तो चलिए अभी पूरा जो गाड़ी है वो खोलते हैं। खोलने के बाद दिखाते हैं आपको कैसे टाइमिंग चेन चेंज कर रहे हैं। तो गाइज, हमारा जो टैंक की सीट पैनल है सब कुछ खोलना हो गया। तो आप लोगों को एक बात बताना चाहते हैं कि जितना भी गाड़ी है, तो होंडा का, जो यामा का जितना भी गाड़ी है, उस सबका मैग्नेट के साइड रहता है टाइमिंग चेन। लेकिन बजाज का जो है, बजाज का ये टाइमिंग चेन क्लच साइड में रहता है। तो इसके लिए क्लच कवर पूरा खोलना है। और आप लोगों को और एक बात बताते हैं, जो सब गाड़ी में जो है वो इंजन का हेड कवर जो है वो ऐसे खोल जाता है, कोई दिक्कत नहीं होता है। तो इस 220 में क्या होता है, आपको ये हेड का कवर खोलने के लिए तो पूरा जो इंजन है वो इंजन नीचे उतारना पड़ेगा चैसिस से, उसके बाद ही आपको ये हेड का कवर खुलेगा। नहीं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो रॉड है, देख सकते हैं यहाँ पर जो रॉड है इसमें अटक जाता है और नहीं खुलता। इसलिए जो इसका जो जितना भी चैसिस का नट है वो पहले खोलेंगे, साइलेंसर सब कुछ खोलेंगे। खोलने के बाद ही इसका टाइमिंग चेंज हो पाएगा। तो चलिए सब कुछ पहले खोल लेते हैं। तो गाइस, ये हमारा साइलेंसर खोलना भी हो गया और मोबिल भी डेंट कर चुके हैं। तो अभी जो है क्लच कवर खोलेंगे। ये क्लच कवर खोलेंगे, हेड का जो नट है सब कुछ खोलने के बाद ही इंजन का बोल्ट खोलेंगे। नहीं तो क्या होगा, इंजन नीचे उतरने के बाद ये सब खोलने में दिक्कत होगा। तो चलिए पहले ये क्लच कवर और जो हेड का नट है सब कुछ खोलते हैं। तो गाइस, हमारा क्लच कवर जो है वो खोलना हो गया। तो अभी आप लोग वो देख सकते हैं, ये रहा टाइमिंग चेन। तो इस टाइमिंग चेन को खोलने के लिए हमको ये जो क्लच असेंबली है सब कुछ खोलना पड़ेगा। तो देखिए, ये एक टाइमिंग चेन खोलने के लिए कितना सारा सामान खोलना पड़ता है। तो अभी जो है हेड का नट खोलेंगे। हेड का नट खोलने के बाद ही पूरा इंजन को निकालेंगे चैसिस से। तो गाइस, ये जो टाइमिंग चेन निकालने के लिए, ये देखिए यहाँ पर जो प्लग रहता है, एक तो दाहिने तरफ रहता है, एक बाएं तरफ रहता है। ये दाहिने तरफ का जो प्लग है इसको खोलना पड़ेगा। इसको खोलने के बाद इसका जो कैप है वो निकालना पड़ेगा। इसको निकालने के लिए यहाँ पर एक नट रहता है, देखिए यहाँ पर एक नट है। ये नट को खोलेंगे, खोलने के बाद ये निकल के आ जाएगा। ये नहीं खोलने से टाइमिंग चेन नहीं चेंज होगा, ये खोलना ही पड़ेगा, ये ज़रूरत है। तो ये देखिए, ये नट खुल गया। अभी इसको प्लस से खींचने से ये निकल आएगा। तो ये सब कुछ ये हेड का नट खोलने से पहले करना है। क्योंकि ये जब हेड का नट लूज़ हो जाएगा उसके बाद ये सब करेंगे तो क्या होगा, इसका जो पैकिंग है वो फट जाएगा। तो बहुत ही सावधानी से करना है, पैकिंग फट गया जाएगा तो फिर बेकार हो जाएगा। तो बहुत जाम रहता है, ये सावधानी से खोलना पड़ेगा। तो ये हमारा देखिए, इसको खोलना पड़ेगा। ये खुल गया। अभी जो है गाइस, ये जो हेड का जो चारों नट है वो खोलेंगे। तो गाइस, हमारा इंजन का जो चैसिस के साथ जितना भी नट था, देखिए सब कुछ खोल चुके हैं।
तो अभी जो है इंजन को उतारेंगे चेसिस से। तो ये आ गया हमारा इंजन चेसिस से बाहर। बहुत ही दिक्कत वाली काम है, बहुत कुछ खोलना पड़ता है। देखिए ये निकल के आ गया, ये आ गया इंजन चेसिस से बाहर। तो गाइस अभी जो है हेड का टॉप कवर खोलेंगे। ये हमने नट जो है सब कुछ ऊपर ही लूज़ कर चुके हैं, तो अभी खोलने में दिक्कत नहीं होगा। देखिए सब कुछ लूज़ किया हुआ था। तो अभी टॉप कवर को खोल के टाइमिंग चेन को निकालते हैं। तो गाइस अभी ये जो हेड ब्लॉक है इसको बहुत ही सावधानी से इसका कवर को उठाना है, नहीं तो इसका देखिए इसका जो पैकिंग है वो फट जाएगा। फट जाने से क्या होगा, गाड़ी का जो पूरा मोबिल है यहाँ से लीकेज हो जाएगा। तो चलिए बहुत ही सावधानी से कवर को खोलेंगे। देखिए जगह बनाया हुआ है कंपनी ने प्रेशर देने के लिए। देखिए यहाँ पर भी एक जगह है, ये देखिए यहाँ से स्क्रू ड्राइवर से प्रेशर देने से ही जो कवर है वो खुल जाएगा। देखिए ये खुल गया हमारा हेड का टॉप कवर। ये रहा टाइमिंग चेन, ये देखिए टाइमिंग चेन हाथ में निकल के आ गया। ये है हेड का कैम शाफ्ट। तो अभी ये आ गया हमारा टाइमिंग चेन हाथ में। ये देखिए इस टाइमिंग चेन को ही चेंज करना है। तो चलिए अभी नया टाइमिंग चेन ला के फिटिंग करके दिखाते हैं आप लोगों को। तो गाइज ये आ गया हमारा टाइमिंग चेन, बजाज का ओरिजिनल जेन्युइन पार्ट्स है। तो एमआरपी इसका घिस गया है, दिखाई नहीं पड़ रहा है, लेकिन इसका दाम है आपका 297 रुपीज़। तो जितना भी इस सेगमेंट का गाड़ी है सबसे कम प्राइस में यही आता है, बजाज का टाइमिंग चेन आता है। तो चलिए अभी इसको फिटिंग करते हैं। देखिए ये है नया टाइमिंग चेन और ये है पुराना वाला टाइमिंग चेन। देखिए तो चलिए अभी इसको फिटिंग करते हैं। टाइमिंग चेन फिटिंग करने के टाइम देखिएगा यहाँ पर एक गाइड रहता है, दोनों गाइड रहता है दोनों तरफ। तो ये गाइड को हाथ से उठाकर ऊपर से डालना है टाइमिंग चेन को। ये आ गया हमारा नीचे टाइमिंग चेन। अभी जो है मिडिल का जो देखिए यहाँ पर 3 दाती है, देखिए मिडिल जो है उसी में ही चेन को फंसाना है, ठीक है ना। ये यहाँ पर हो गया फिटिंग। तो अभी जो है ये जीबीटी पिनियम को फिटिंग करना है। तो देखिए ये जीबीटी पिनियम भी उल्टा सीधा होता है। यहाँ पर देखिए एक मार्किंग है, तो ये मार्किंग ऊपर रहेगा। और देखिए बॉडी में भी एक मार्किंग है, ये मार्किंग जो है ये क्रैंक का टॉप पोजीशन है। तो चलिए अभी जीबीटी पिनियम को बिठाते हैं। इसको बिठाने के लिए यहाँ पर एक लॉक लगेगा, देखिए यहाँ पे भी एक ग्रुप है, यहाँ पर एक लॉक है। तो चलिए लॉक को पहले बिठाते हैं। ये बैठ गया हमारा लॉक। तो अभी पिनियम को बिठाएंगे, आसानी से बैठ जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो ये बैठ गया हमारा पिनियम। तो ये जो यहाँ पर जो मार्किंग है और ये जो बॉडी में मार्किंग है इसको मिलाना है हमको, क्योंकि यही है क्रैंक का टॉप पोजीशन, इसी में ही टाइमिंग को बांधना है हमको। देखिए ये दोनों एक ही लाइन में आ गया। तो अभी जो ऊपर है, ऊपर में क्रैंक को बिठाएंगे, कैम शाफ्ट। तो चलिए कैम शाफ्ट में देखिए यहाँ पर एक टी बना हुआ है और दोनों तरफ दोनों मार्किंग है। तो इसको टी को जो है ऊपर रखना है। देखिए टी को यहाँ पर ऊपर रखना है, टी को जो है ऊपर रखना है। देखिए टी को ऊपर रखना है और ये जो दोनों मार्किंग है ये एक यहाँ पर है, इसको इसी लेवल में रखना है, ठीक है ना। तो देख सकते हैं टी ऊपर में है, ये दोनों जो मार्किंग है दोनों साइड में है। देखिए ये देखिए यहाँ पर मार्किंग है, यहाँ पर भी मार्किंग है, ये एकदम सही है। टी भी ऊपर है
और देखिए यहाँ पर जो क्रैंक का जो टाइमिंग है, देखिए स्पॉकेट जीबीटी स्पॉकेट का और बॉडी में जो मार्किंग है दोनों सेम है एकदम से। तो हमारा जो टाइमिंग है वो एक्यूरेट हो गया। तो अभी जो ये जो बिठाएंगे इसको कैम शेफ्ट को, तो इसका भी एक लॉक है। देखिए यहाँ पर एक लॉक है, ये लॉक को ग्रुप में बिठाना है। चलिए ये हो गया हमारा फिटिंग। देखिए अभी देख सकते हैं टाइमिंग एकदम ठीक है। तो गाइस अभी ये जो लॉक है रहता है, ये लॉक क्यों देता है, जब भी गाड़ी चलेगा तभी ये बाहर नहीं आना चाहिए, ये यहाँ से आकर जो बॉडी में नहीं लगना चाहिए, इसलिए यहाँ लॉक देता है। जैसे ये जो कैम शेड है वो नहीं आएगा, तो ये लॉक को बारीकी से बिठाना है सही तरह से। देखिए ये जो वॉशर है यहाँ पर लॉक हो जाएगा। तो चलिए गाइस, तो हमने जो टाइमिंग था बजाज पल्सर का वो सब कुछ आपको बढ़िया से दिखा दिया, कैसे बांधना है, कहाँ कहाँ पर टाइमिंग है, कैसे क्या करना है, सब कुछ दिखा दिया। तो गाइस अभी जो है गाड़ी का क्लच, जो बाकी से क्लच है सब कुछ फिटिंग करना है, हेड का कवर लगाना है। तो इतना सब कुछ अभी दिखा नहीं सकते क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। क्लच का फिटिंग, सीजर गियर सब कुछ दिखाएंगे अलग से वीडियो बना के आप लोगों को एक बार। तो चलिए अभी जल्दी सब कुछ फिटिंग करते हैं, फिटिंग करके इंजन चैचिस में उठा के गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस हमने इंजन को गाड़ी में फिटिंग कर चुके हैं। तो अभी एक चीज़ दिखाएंगे आप लोगों को। देखिए टेंशनर को पहले जो प्रेशर था टाइमिंग चेन लगाने से पहले तो बहुत ही कम था। अभी देखिए टाइमिंग चेन लगाने के बाद देखिए कितना ज़्यादा प्रेशर है। तो देखिए इतना जो गैप है वो रहना चाहिए, इतना गैप नहीं होने से टाइमिंग चेन ख़राब है। तो चलिए गाइस अभी जो बाकी साइलेंसर टैंकी वगैरह सब कुछ फिटिंग करके गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। तो फाइनली गाइस हमारा गाड़ी जो है रेडी हो गया, सब कुछ फिटिंग कर दिया हमने। तो चलिए अभी गाड़ी को स्टार्ट करके साउंड सुनते हैं कैसा है। तो गाइस आप लोग सुन सकते हैं गाड़ी का जो साउंड है एकदम ठीक हो गया। टाइमिंग चेन का जो आवाज़ था एकदम चला गया, तो एकदम स्मूथ साउंड हो गया अभी। तो इस गाड़ी में टाइमिंग चेन का ही साउंड था। तो चलिए गाइस आज के लिए वीडियो यहीं पर ख़त्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।